गांव में एक सूखे पेड़ के नीचे एक छोटा ज़ेबरा रोज चुपचाप बैठ जाता, क्योंकि उसकी माँ को बिजली ने मार दिया था। और तब से वो सोचता शायद माँ एक दिन वापस आ जाए। गांव के जानवर दूर से देखते पर कोई पास नहीं आता था। लेकिन एक दिन एक चिड़िया उड़ती हुई आई और प्यार से बोली, तू अकेला नहीं है। बर्ड ने अपने सब दोस्तों को बुलाया और बोला, इसके लिए नया घर बनाते हैं। सबने मिलकर मिट्टी का घर, फूलों की सजावट और छोटी सी रंगोली। जब ज़ेबरा ने ये सब देखा, उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसने सोचा, माँ नहीं आई पर मुझे नया परिवार मिल गया। इस दोस्ती के लिए लाइक सब्सक्राइब तो बनता है।